हेलो गाइस, वेलकम माय मिनी वीडियो। आज मैं बनाने जा रही हूँ कांजी। ये मैंने फर्स्ट बार मैं बना रही हूँ। मैंने भी वीडियोस वगैरह में देखा है। तो ये मैंने ग्लास का जार लिया है जो कि 1 लीटर का है। उसमें मैंने स्मॉल साइज़ की 2 से 3 बीटरूट मतलब कट करके उसमें डाला है। फिर उसमें मैंने स्पाइसेस के लिए एक चिली ऐड किया है कि स्पाइसी फ्लेवर के लिए, कि थोड़ा सा फ्लेवर इन्हांस हो जाए। फिर उसमें मैंने पूरा मतलब कि उसका ऊपर तक पानी फिल किया है। और कांजी जो है वो मैंने सुना है कि हमारे गट सिस्टम के लिए बहुत हेल्दी होता है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि चलो मैं भी ट्राई करती हूँ। फिर हम इसमें पानी फिल करने के बाद मैंने इसमें वाइट वो येलो मस्टर्ड जो होता है सीड्स, उसको ग्राइंड करके मैंने इसमें डाला है। और साथ ही मैंने इसके अंदर थोड़ा सा हींग भी एक टेस्ट के लिए डाला है। और इसको मैंने फिर अच्छे से इसको मतलब पूरा का पूरा इसको अच्छे से चला दिया है। फिर इसको मैंने एक कॉटन के कपड़े से कॉटन का साफ कपड़ा मैंने लिया और उसको मैंने ऊपर से मैंने कॉटन का कपड़ा लगा के इसको पूरा पैक कर दिया। और पैक करने के बाद हम इसको रखेंगे धूप में। तो मैंने इसको धूप में जो रखा है, ये 2 से 3 दिन मैंने इसको धूप में रखा था। और जब मैंने इसको मतलब 2 से 3 दिन के बाद जब मैंने इसको पिया था तो सच में बहुत टेस्टी था ये। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि कुछ मैंने मतलब क्या बना दिया। मतलब मैं सोच रही थी पता नहीं क्या है कि टेस्ट वाइज कैसा होगा, बट टेस्ट वाइज सच में बहुत अच्छा था। और सच में इसे बहुत फ्रेश फील हो रहा था पीने के बाद। थैंक यू सो मच।